الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على سيدنا ومولانا محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه أجمعين أولي الصدق والصفا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا وقال تعالى لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة آمنت بالله وصدق الله العظيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سارے حضرات محبت اور شوق سے درود شریف پڑھیں قابل صد اکرام و تکریم علماء کرام گرامی قدر سامعین میرے بزرگ و بھائیو عزیز اس وقت ہم ایک نکاح کی تقریب میں ہیں اور ہمارے یہ عزیز جن کا نکاح ہے اس خاندان سے ہیں جن سے میرا محبت اور عقیدت کا سالہ سال کا تعلق ہے اور ایک خاندانی نسبت بھی ہے اس موقع پر ہمارے مرحوم بھائی قاضی محمد حنیف صاحب رحمہ اللہ بھی بہت شدت سے یاد آ رہے ہیں اللہ ان کے درجات کو بہت بلند فرمائے ہمارے محترم قاضی محمد اسلم صاحب ہمارے بڑے مہربان اور محب ہیں اور یہ ساری ماشاءاللہ نوجوان ہمارے عزیز شعیب صاحب حماد سارے ہی دین سے دین والوں سے محبت رکھنے والے ہیں اللہ رب العزت ہم سب کو دینی نسبتوں میں اور زیادہ ترقی نصیب فرمائے چونکہ اس وقت یہ نکاح کی تقریب ہے اسی حوالے سے حضرات کا حکم تھا اور مجھے میں عرض کر چکا ہوں محبت اور تعلق بھی ہے میں دو تین جگہوں پر پہلے سے وقت دیا ہوا تھا اور مجھے آگے وہاں جانا ہے اختصار کے ساتھ میں چند باتیں اس مناسبت سے عرض کروں گا میرے دوستو دین اسلام مکمل دین ہے اور پیدائش سے لے کر موت تک صبح سے لے کر شام تک کمائی سے لے کر خرچ تک عدالت سے لے کر سیاست تک حکمرانی سے لے کر مزدوری تک زندگی کے ہر شعبے میں اپنے ماننے والوں کی یوں رہنمائی کرتا ہے جیسے چھوٹے بچے کی انگلی پکڑ کے رہنمائی کی جاتی ہے زندگی کے کسی موڑ پر دین اسلام اپنے ماننے والوں کو بے یار و مددگار نہیں چھوڑتا تشنا نہیں چھوڑتا بشرطے کہ کوئی رہنمائی چاہے اگر کوئی رہنمائی چاہے نہیں تو وہ تو پھر الگ بات ہے پیاسا دریا کے کنارے پیاس سے مر جائے تو دریا کا قصور تو نہیں ہے نا اس کا قصور ہے جس نے اس سے رہنمائی نہیں لی تو دین اسلام میں تمام انسانوں کے لیے تمام طبقات کے لیے ہر قسم کے حالات کے لیے قیامت تک کے لیے رہنمائی کا پورا سامان موجود ہے کوئی سا شعبہ بھی ہے اور ایسی حکیمانہ ہدایات ہیں جن پر عمل کر کے آپ یقین کریں بلا شک و شبہ دنیا کی زندگی جنت کا نمونہ بن سکتی ہے آج یہ جو دنیا
जहन्नम कदा बनी हुई है, वो दीन इस्लाम की तालीमात से रूगर्दानी की वजह से, रूगर्दानी की वजह, उससे बगावत की वजह से हर हर शोबे में, चूंकि मुसलमान मुसलमान कहलाने के बावजूद रहनुमाई के लिए देखता किसी और की तरफ है, इसकी मईशत किसी और के हवाले है, इसकी सियासत किसी और के हवाले है, अदालतों में किसी और का कानून चल रहा है, मुआशरत में किसी और का तर्ज जिंदगी चल रहा है, क्योंकि आधे तीतर आधे बटेर बने हुए हैं। और इस तरह के तर्ज अमल का नतीजा कुरान यही कहता है, फतो मिनु नबिबाज किताब बतक फरून बिबाज हमा जजाफल फिर हयात। दुनिया की जिंदगी में ये दो रुखे और दोगलेपन का नतीजा कुरान कहता है दुनिया में जिल्लत और रुसवाई की सूरत में निकलता है। और याद रखें कि दीन इस्लाम में मामलात जितने भी हैं, ख्वाब व ख़रीद व फरोख्त हो, बै हो, मामलात हो, मुआशरत हो, उसकी बुनियाद दूसरे की खैरख्वाही, दयानत अमानत पर रखी गई है। मामलात में भी सारी तिजारती मामलात जितने हैं उनका खुलासा चार चीज़ें हैं। एक तो ये कि दूसरों को नफ़ा पहुँचाए, दूसरी बात ये सच्चाई का ख्याल रखें, तीसरी बात ये कि अमानत का ख्याल रखें, और चौथी बात ये कि दरगुजर और नरमी वाला मामला करें, दरगुजर और नरमी वाला मामला करें तिजारत में भी लेन देन में। और हदीस शरीफ में आता है हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, एक शख्स पहली उम्मतों में उसका इंतकाल हुआ, अल्लाह के सामने पेश हुआ, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरिश्तों से फरमाया देखो इसके पल्ले कोई नेकी है, देखा गया कोई नेकी नहीं, उससे पूछा उसने कहा मुझे तो कोई नेकी याद नहीं है। हाँ एक बात यह है कि मैं तिजारत करता था और तिजारत में मैं दूसरों के साथ नरमी वाला मामला करता था, जो पैसे अदा करने के काबिल होता था उसको भी सहूलत देता था, चलो फिर आ जाएंगे, और जिसके पास नहीं होते थे उससे भी दरगुजर करता था। अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाते हैं जब तूने बंदा होकर इतनी सखावत की तो मैं रब होकर सखावत क्यों ना करूं, चल मैं भी तुझसे दरगुजर करता हूँ। तो दीन इस्लाम की बुनियाद और फिर मुआशरत और रहन सहन और घरेलू ज़िंदगी, ये तो ऐसा अहम मामला है, जिस कौम की मुआशरत बिगड़ जाती है उसका सब कुछ बिगड़ जाता है, समझो उसकी चूल हिल जाती है, बुनियाद हिल जाती है मुआशरत के बिगड़ जाने की वजह से। आज चूँकि हमारी मुआशरत बिगड़ गई है इस वजह से आज घर जहन्नम कदे बने हुए हैं। दारुल इफ्ता में मदारिस में जितने मसाइल आते हैं वो सब के सब तलाक से मुतल्लिक होते हैं, मुफ्ती हजरात के पास जितने लोग बैठे हैं सब घरेलू मामलात की वजह से परेशान होते हैं। इसलिए इसको बुनियाद बनाया गया है कि हमारी मुआशरत दीन इस्लाम के मुताबिक, निकाह और अज़दवाजी ज़िंदगी ये एक इंसान की फितरती ज़रूरत है। मगरिब ने इसी ज़रूरत को बड़े हैवानी तरीके से पूरा किया है, शैतानी तरीके से पूरा किया है, और दीन इस्लाम ने इसी ज़रूरत को बहुत पाकीज़ा महज़्ज़ब आसान अंदाज में पूरा करने का अहतमाम किया है। हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस सिलसिले में हिदायत दी है, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जिसने निकाह कर लिया उसने अपना आधा दीन महफूज कर लिया, फल यत्तकिल्लाह फी निस्फिल बाकी, अब बाकी आधे दीन के बारे में फिक्र करें। निकाह की वजह से आधा दीन उसका महफूज हो गया, और उसमें भी आम तौर पर यही कहा जाता है भाई निकाह करना सुन्नत है, ठीक है आम हालात के अंदर सुन्नत है, लेकिन हर हाल में सुन्नत नहीं है, कभी निकाह करना फ़र्ज है, कभी वाजिब है, कभी सुन्नत है, कभी मकरूह है, कभी हराम है, मुख्तलिफ हालात में मुख्तलिफ आदमियों के लिए मुख्तलिफ हुक्म है। एक आदमी के पास वसाइल हैं और बीवी के हकूक़ अदा कर सकता है और निकाह न करने की वजह से उसे गुनाह में मुबतला होने का यकीन है तो उसके लिए निकाह करना फ़र्ज है। अगर दूसरी सूरत, अगर उसके पास वसाइल हैं, बीवी के हकूक़ अदा कर सकता है और निकाह न करने की सूरत में गुनाह में मुबतला होने का यकीन तो नहीं है लेकिन गुमान गालिब है,
ज़्यादा ख़तरा है, इस आदमी के लिए निकाह करना वाजिब है, आम हालात में आम आदमी के लिए सुन्नत है। और अगर किसी आदमी को ये यकीन है कि बीवी के हकूक अदा नहीं कर सकूँगा और उस पर जुल्म करूँगा, उसके लिए निकाह करना हराम है। और अगर उसको ये गुमान गालिब है कि मैं बीवी के हकूक अदा करने में कोताही करूँगा, ज़्यादा ख़तरा है, उसके लिए निकाह करना मकरूह तहरीमी है। तो हुजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इतनी हिदायत दी और फिर ख़ुद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमूना पेश किया। आपके निकाह हुए, आपकी बेटियों के निकाह हुए, हजरत सहाबा कराम के निकाह हुए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया आज़मुन निकाह बरकतन ऐसरहू मऊनतन, सबसे बरकत वाला निकाह वो है जिसमें कम से कम मुशक्क़त, जिसमें कम से कम मुशक्क़त हो, जितनी मुशक्क़त कम होगी उतना ज़्यादा वो निकाह बरकत वाला होगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अपने निकाह हुए, आपकी बेटियों के निकाह हुए, हज़रात सहाबा कराम के निकाह हुए, हज़रत अब्दुल रहमान इब्न औफ रज़ी अल्लाह तआला बुखारी की रवायत है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने आए, उनके कपड़ों पर कुछ ज़ाफ़रान के रंग का असर था, वो रंग नहीं जो हमारे मुआशरे में रंग डाले जाते हैं, औरतें ज़ाफ़रान की खुशबू लगाती थी रंग वाली, तो कहीं उनके कपड़ों पर भी उसका असर आ गया। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देख कर फरमाया ये क्या? अर्ज करने लगे हुजूर मेरा निकाह हो गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वलीमा किया है? हुजूर ने फरमाया औले वलो बिशात, वलीमा करो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुशतबी के तौर पर फरमाया वलीमा करो, खा एक बकरी ज़बह करके क्यों ना हो। उन्होंने वो वलीमा, आप अंदाज़ा करें हर वक्त हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर होना, लेकिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इतला करना उन्होंने ज़रूरी ही नहीं समझा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसे आम एक आदमी जोर की सुन्नतें पढ़ रहा हो तो कराची किसी को इतला करेगा भाई आओ मैं जोर की सुन्नतें पढ़ने लगाऊँ तुम भी आ जाओ। सहूलत से जो अजीज़ व अकारिब शरीक हो सकें, हज़रत फातिमा रज़ी अल्लाह तआला का निकाह होने लगा, आपने फरमाया अबू बकर को बुला लो, उमर को बुला लो, उस्मान को बुला लो, फला जो अजीज़ व अकारिब सहूलत से शरीक हो सकें उनको शरीक कर लेना चाहिए, और जो ना शरीक हो सके उन पर नाराज़गी नहीं होनी चाहिए कि नहीं आया तो फिर ऐसा भी कोई नहीं जाना कोई साढ़े को चंगे तो नहीं ना, कत अलग ही कर ली जाती है, शरीयत का मिजाज नहीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दूसरी बात ये फरमाई आलिमु बिन निकाह है वजरूह फिल मसाजिद, निकाह की तशहीर करो, ऐलान करो, ये खुफिया चीज़ नहीं है, बदकारी खुफिया की जाती है, निकाह ऐलानिया चीज़ है। और फरमाया मस्जिद में करो, निकाह मस्जिद में करो, इसकी तशहीर करो। और हुजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया लड़की बालिगा हो तो उससे इजाज़त लेनी चाहिए, ज़बरदस्ती नहीं करनी चाहिए, लड़की बालिगा हो तो उससे इजाज़त लेनी चाहिए। ख़ुद हुजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला आपकी ही कफालत में थे, दबे लफ्ज़ों में उन्होंने ख़ुद ही आपसे रिश्ता मांगा, आपने फरमाया अली फ़ातिमा बालिगा हैं पूछना पड़ेगा। हज़रत अली मस्जिद में बैठे, आप हज़रत मुबारक भी तशरीफ़ ले गए, सैयदा फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला से पूछा, हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने क्या प्यारा जवाब दिया, आप मेरे वालिद मोहतरम और अल्लाह के रसूल, आपसे ज़्यादा मेरा खैर ख्वाह कौन हो सकता है, जिस चीज़ पर आप राज़ी हैं मैं भी राज़ी हूँ। तो वालिदैन को चाहिए कि औलाद की रियायत करें, उनसे पूछें भी और मुनासिबत और जोड़ के भी ख्याल रखें, और अंधा धुंध न जड़ दिया करें, और औलाद को चाहिए कि बड़ों के फैसले का एहतराम करें, औरत अपने तौर पर निकाह न करें, ये उसकी अजमत के ख़िलाफ़ है, वली के ज़रिए करें, और नौजवान खुद फैसले न करें, इसलिए कि नौजवान लड़के लड़कियां वो तो सिर्फ सुर्खी बॉर्डर देखते हैं, हाँ कौन ज़्यादा मॉडर्न है उसको देख, आगे कौन है पता नहीं होता, और बड़े दूर तक देख रहे होते हैं, और बड़ों की शफकत भी कामिल होती है। इसलिए फिकी उसूल है अगर किसी लड़के लड़की का बचपन में निकाह हो गया, निकाह तो शीरखार बच्चे और बच्ची का भी हो सकता है, वली कर सकते हैं, किसी का बलूगत से पहले बचपन में निकाह हो गया तो अब शरीयत कहती है बालिग होने के बाद उनको इख्तियार होगा
कि वो इस निकाह को बाकी रखें या ना रखें, इसको ख्यार बलूग कहते हैं, बलूगत का इख्तियार, उस निकाह को बाकी रखें या ना रखें ये बालिग होने के बाद उनको इख्तियार है। लेकिन वो कहा ने ये लिखा है ये इख्तियार उन्हें उस वक्त होगा, इधर देखें इधर उधर ना देखें, ये इख्तियार उन्हें उस वक्त होगा कि जब वो निकाह बाप और दादा के अलावा किसी और रिश्तेदार ने कराया। अगर बाप और दादा ने ये निकाह कराया है बच्चों का, फिर बालिग होने के बाद उनको इख्तियार नहीं है। और वजह ये लिखी गई है कि बाप और दादा की शफ़क़त कामिल होती है, उन्होंने जो कुछ किया है सोच समझ कर किया है, बाकी चचा मामू भाई उनकी शफ़क़त में कमी हो सकती है लेकिन बाप दादा की शफ़क़त में कमी नहीं, इसलिए जो कुछ उन्होंने कराया है सोच समझ कर कराया है, लिहाजा उनको बालिग होने के बाद उस निकाह को फसख करने का इख्तियार नहीं। दीन इस्लाम ने हुदूद फिर हिदायत दी गई, हुकूक बताए गए घरेलू जिंदगी को बेहतरीन बनाने के लिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक जुमले में शौहर को समझा दिया कि तेरे ऊपर बीवी का क्या हक है। फरमाया खैरकुम खैरकुम लिअहलिही, आपने दरिया को कूजे में बंद कर दिया। फरमाया तुम में बेहतरीन आदमी वो है जो अपने घर वालों से अच्छा सलूक करे, अब बाहर कोई किसी का क्या कर लेगा। लेकिन फरमाया वो सिन्फ़ नाजुक जो अल्लाह के हुक्म के ज़रिए तुम्हारे घर में आई है उनके साथ हुस्न सलूक करो, अच्छा सलूक करो, और अपनी बीवी से वैसे ही सलूक करो जैसे अपने दामाद से अपनी बेटी के लिए चाहते हो कि तुम्हारे घर में जो है वो भी किसी की बेटी है, वो भी किसी की बेटी है, उसके साथ अच्छा सलूक करो। घर में बिखरे हुए थानेदार की तरह दाखिल ना हो कि बाहर का सारा गुस्सा घर के अंदर निकालो, और बीवी को जब वो गुलामों की तरह उसके साथ सलूक करो, डिक्टेटर बनकर रहो। वो कोई मर्द है जो सारी अपनी बहादुरी बीवी पर दिखाए? वो कोई मर्द नहीं है। आपने फरमाया तुम में बेहतरीन आदमी वो है जो अपने घर वालों से अच्छा सलूक करे। और इधर देखें इधर देखें, मैं तुहानू वेखना आया तुम बहर लैने वाले बंदे देखते रहते हो, मैं आ जाया थोड़े को इधर। और दूसरी तरफ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बीवी को क्या समझा एक जुमले में, फरमाया लोकुन तो आमरु अहदन अन यस्जुद लिअहदिन लअमरतुन निसा यस्जुदन लिअज़वाजिन, मेरी शरीयत में अल्लाह के अलावा किसी को सजदा करने की इजाज़त होती तो मैं बीवी को हुक्म करता कि वह शौहर को सजदा करे, लेकिन मेरी शरीयत में इजाज़त नहीं है। अगर इजाज़त होती तो बीवी को हुक्म होता कि वह शौहर को सजदा करे। सजदा तो तात और जिल्लत की इंतहा होती है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक जुमले में बीवी को हक समझा दिया, बाकी सारी बातें ना मर्द में पूरी होती हैं ना औरत में पूरी होती हैं। मर्द चूँकि अकल के एतबार से औरत से बड़ा होता है, औरत अकल के एतबार से कमज़ोर होती है, जिस्मानी एतबार से भी कमज़ोर होती है, दीन के एतबार से भी कमज़ोर होती है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हुन्ना नाक़िसातुल अक्ल व दीन, वो दीन और अकल के एतबार से कमज़ोर होती हैं हर एतबार से। अगरचे बाज़ औरतें ऐसी भी गुजरी हैं कि मर्द उनकी गर्द को भी नहीं पहुँच सकते, लेकिन वो कोई कोई होती है, वो एक्सेप्शनल केस हैं, नादिर सूरतें हैं आम तौर पर, वरना बाज़ औरतें ऐसी हैं। इमाम शाफी रहमतुल्लाह की वालिदा काजी के सामने पेश हुई किसी मुकदमे में एक दूसरी औरत के साथ बतौर गवाह के। काजी ने इमाम शाफी रहमतुल्लाह की वालिदा से कहा आप कमरे में बैठ जाएं, मैं इस औरत का बयान ले लूं फिर आपका बयान ले लूंगा। इमाम शाफी की वालिदा काजी से फरमाने लगी आप कुरान की रूह से मुझे इस औरत से अलग नहीं कर सकते, हमारी गवाही इकट्ठी होगी। उसने कहा काजी मैं हूं या आप हैं? कहा काजी आप होंगे लेकिन आपका ही हुक्म कुरान के खिलाफ है। उसने कहा अल्लाह की बंदी कुरान में ये कहा है? उसने कहा कुरान में है फिर लम यकूना रजुलैन फरजुल ममरातान मिम्मन तरदून मिन अश्शुहदा अन तदिल इहदाहुमा फतुज़क्किर इहदाहुमा अल-उख्रा। कुरान कहता है दो मर्द गवाह ना मिले तो फिर एक मर्द और दो औरतें, और दो औरतें इसलिए वजह भी बता दी अन तदिल इहदाहुमा, औरत बात याद भी जल्दी करती है भूलती भी जल्दी है। अन तदिल इहदाहुमा, अगर एक औरत भूल जाए फतुज़क्किर इहदाहुमा अल-उख्रा तो दूसरी औरत उसे
याद कराए। तो कहने लगी मैं साथ खड़ी होंगी तो याद कराऊंगी या कमरे में बैठी होंगी तो याद कराऊंगी। काजी ने कहा आपकी बात ठीक है, मेरी बात गलत है। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला ने अपने दौरे खिलाफत में बरसरे मिंबर ऐलान किया आज के बाद किसी औरत का माल 400 दिरहम से ज्यादा नहीं होना चाहिए, 400 दिरहम से ज्यादा नहीं होना चाहिए। ये ऐलान करके हजरत उमर रजी अल्लाह तआला निकल रहे थे और ये भी अर्ज करता चला जाऊँ, ज़िमनन बात आ गई, आजकल लोग बाज 500 रुपया 1000 रुपया इस तरह का मार रखते हैं। हुजूर अगरचे जो बात भी आपस में तय हो जाए निकाह तो हो जाएगा, लेकिन हुजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो अपने निकाह हुए अक्सर व बेशतर 500 दिरहम महर मुकर किया गया। और 500 दिरहम की उस ज़माने में इतनी कीमत थी कि 40-50 बकरियां उसमें आ जाती थी, 40-50 बकरियां आ जाती थी। तो खैर उन्होंने फरमाया 400 दिरहम से ज़्यादा मार नहीं होनी चाहिए। ये ऐलान करके दरवाजे से निकल रहे थे, एक कुरैशी औरत ने उमर को रोक लिया। अमीरुल मोमिनीन आपने ये ऐलान किया? कहा मैंने किया। कहने लगी अमीरुल मोमिनीन आपका ये हुक्म कुरान के खिलाफ है। उमर को टोक दिया एक आम औरत ने मस्जिद के दरवाजे पर। हजरत उमर फरमान लगे अल्लाह की बंदी कुरान में कहा? कहा कुरान में वह आते ही तुम इहदाहुन किन्तार फला ताखुज़ु मिन्हु शैया। किन्तार माल कितने बड़े ढेर को कहते हैं जिसको गिना ना जा सके। कुरान कहता है अगर औरत को माल के ढेर भी दो उससे कुछ वापस ना लो। कहने लगी कुरान कहते हैं माल के ढेर भी दे सकते हैं और उमर कहते हैं 400 दिरहम से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। उमर वहीं से उल्टे पाँव वापस आए और मिंबर पर बैठ कर फरमाया लोगो उमर ने एक हुक्म जारी किया था, कुरैशी औरत ने मुझे रोक दिया टोक दिया, मेरा ये हुक्म कुरान के खिलाफ है। कुरैशी औरत की बात ठीक है, उमर की बात गलत है। आप अंदाजा करें ऐसी औरतें गुजरी हैं। तो बाज औरतें होती हैं लेकिन आम तौर पर वो औरतें अकल के एतबार से कमज़ोर होती हैं। तो फरमाया मर्द इसकी रियायत करे, मर्द इसकी रियायत करे, दरगुजर से काम ले, दरगुजर से काम ले। और हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया शौहर घर में दाखिल हो बीवी को देखकर खुश हो जाए, बीवी शौहर को देखकर खुश हो जाए, इन दोनों को देखकर मेरा रब खुश हो जाए। और हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने अमल से समझाया। आप गौर फरमाएं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कितना बुलंद मकाम, लेकिन घरेलू ज़िंदगी आपने समझाई उम्मत को इतना बड़ा मकाम। आपने फरमाया बाज़ औक़ात मुझे मेरे रब के साथ ऐसा क़ुर्ब का ताल्लुक होता है उस ताल्लुक में जिब्रील भी पार नहीं मार सकते, इतना बुलंद मकाम। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर में आपने फरमाया उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला से आयशा मुझे मालूम होता है कब तुम मुझसे राज़ी होती हो कब मुझसे नाराज़ होती हो। जब राज़ी होती हो कहती हो रब मोहम्मद की कसम, जब नाराज़ होती हो कहती हो रब इब्राहिम की कसम, मैं समझ जाता हूँ इस वक्त तुम मुझसे नाराज़ हो। अर्ज़ करने लगी हुज़ूर दिल में तो उस वक्त भी आपकी मोहब्बत होती है, ज़ुबान से इब्राहिम अलैहिस्सलाम का नाम ले ले। तो ये एक जर्नैल और सिपाही का, अफसर और मातहत का, हाकिम और महकूम का ताल्लुक नहीं है, ये एक मोहब्बत और बेतकल्लुफ़ी का ताल्लुक। उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला पर जो तोहमत लगाई मुनाफिकीन ने और हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत सिद्दीक़ अकबर सारे सहाबा बहुत परेशान हुए। वो और हज़रत सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला के घर में ही जब वही आना नाज़िल शुरू वही आना शुरू हो गई और उसमें कुरान मजीद की कई आयात नाजिल हुई। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला की बरात और उम्मुल मोमिनीन फरमाती हैं मैं समझ रही थी हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पेशानी मुबारक पर पसीने के कतरात थे और वही में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये कैफियत होती, मैं समझ गई वही नाजिल हो रही थी। हुज़ूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जब वही की कैफियत ख़त्म हुई आपने फरमाया आयशा तुम्हें मुबारक हो तुम्हारी बरात में अल्लाह ने कुरान की आयात नाजिल फरमाई। उम्मुल मोमिनीन फरमाती हैं ये तो मुझे यकीन था कि मैं पाक दामन और बेकसूर हूँ, अल्लाह मेरी बरात को ज़ाहिर कर देंगे, लेकिन ये मुझे अंदाज़ा नहीं था कि मेरी बरात में कुरान नाजिल हो जाएगा। जब ये
अब बरात की आयात नाजिल हुई, हज़रत सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सारा घराना खुश हो गया, वो कई दिनों की परेशानी ख़त्म हुई। तो हज़रत आयशा सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला की वालिदा ने उनसे कहा, उठो आयशा और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का शुक्रिया अदा करो। तो उम्मुल मोमिनीन कहने लगी, मैं तो अल्लाह का शुक्रिया अदा करूंगी, उसके अलावा किसी और का शुक्रिया नहीं अदा करूंगी। सारे ही मुतासर हो गए थे इस बोतान से। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला ने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का शुक्रिया नहीं अदा किया, मैं अल्लाह का शुक्रिया, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी नाराज़ नहीं हुए, इसलिए कि यह मामला एक बेतकल्लफ़ी का था और ये मामला एक नाज का था। मियाँ और बीवी का एक ताल्लुक नाज का ताल्लुक होता है, अफसर और मातहत का, हाकिम और माकूम का ताल्लुक नहीं होता। इसको पेश नज़र रखे और बीवी शौहर के हकूक और शौहर बीवी के हकूक अदा करे और इन तालीमात को सामने रखा जाए, तो आप यकीन करें कि घर जन्नत के नमूने बन जाते हैं और रहमतें और बरकतों से घर भर जाते हैं, सुकून इत्मीनान से भर जाते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम सबको इसकी तौफीक नसीब फरमाए और खुशी और गम हर हाल में अल्लाह हमें अपनी अपने दीन अपने महबूब की सच्ची गुलामी की तौफीक नसीब फरमाए। वाखर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। जी जी सना काजी इस्लाम साहब, ओके सना सना सुहेल, ठीक है। आप हैं इब्राहिम मुनीर हनीफ साहब के बेटे हैं। इजाज़त है जी सर, आप वकील आगे थी। अल्हम्दुलिल्लाह الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال النبي صلى الله عليه وسلم الدنيا كلها متاع وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة أو كما قال عليه الصلاة والسلام وقال النبي صلى الله عليه وسلم أعظم النكاح بركة أيسره معونة وقال النبي صلى الله عليه وسلم تزوج الودود الولود فإني أباهي بكم الأمم
وكما قال عليه الصلاة والسلام وقال النبي صلى الله عليه وسلم أربع من سنن المرسلين الحياء والتعطر والسواك والنكاح وكما قال عليه الصلاة والسلام وقال النبي صلى الله عليه وسلم النكاح من سنتي وفي رواية قال فمن رغب عن سنتي فليس مني. اچھا جی, قاضی محمد اسلم صاحب, آپ نے اپنی عزیزہ ثنا سہیل, جو سہیل احمد صاحب کی بیٹی ہیں, ان کا نکاح ان گواہوں کی موجودگی میں بدل حق مار 3 تولہ سونا کے جو ادا کر دیا گیا ابراہیم حنیف کے ساتھ کر دیا. ابراہیم حنیف صاحب, آپ نے ثنا سہیل, جو سہیل احمد صاحب کی بیٹی ہیں اور اس وقت قاضی محمد اسلم صاحب ان کے وکیل ہیں, آپ نے ثنا سہیل کو ان گواہوں کی موجودگی میں بدل حق مار 3 تولہ سونے کے اپنے نکاح میں قبول کیا. بارک اللہ لکم, بارک علیکم, جمع بینکما فی خیر. الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی رسولہ محمد وعلی آل بیتہ واصحاب اجمعین وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا الله يا رحمن يا رحيم يا صمد يا مهيمن يا كريم اپنے فضل و کرم سے ہم سب کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما, اپنی رضا والی زندگی پر اللہ ہم سب کو استقامت نصیب فرما. یا اللہ یا کریم, اس عقد نکاح میں برکت نصیب فرما, طرفین کے لیے سے برکتوں, الفتوں, محبتوں کا ذریعہ فرما. نکاح کی وجہ سے جو نئے رشتے وجود میں آئے ہیں, اے اللہ ان کے حقوق ادا کرنے کی توفیق نصیب فرما. اے اللہ, جو نیک تمنائیں اس خاندان کے بڑوں کی اس جوڑے کے بارے میں, اللہ ان نیک تمنائیں اپنے فضل و کرم سے پوری فرما. اے اللہ, نے شریر کی شرارت سے محفوظ فرما, حاسد کی حسد سے محفوظ فرما, مفسد کے فساد سے محفوظ فرما, بد اندیش کی بد اندیشی سے محفوظ فرما, کھلے چھپے دشمنوں سے محفوظ فرما, زمینی آسمانی آفتوں سے محفوظ فرما, اچانک کی مصیبتوں سے محفوظ فرما. اے اللہ, اس نئے جوڑے کو زندگی کی حقیقی خوشیاں نصیب فرما, انہیں ایمان و عمل والی, اپنے تعلق والی, صحت عافیت والی, محبت و مودت والی, رزق حلال کی وسعت والی, بھرپور دینی خدمات والی زندگی نصیب فرما. اے اللہ, ان کے ہونے والی اولادوں اور نسلوں تک کو دین کی سربلندی کے لیے قبول فرما. ان کے اللہ مرحوم والد محمد حنیف صاحب رحمہ اللہ کے لیے اللہ نے صدقہ جاریہ بنا. اے اللہ, ان کی ساری اولاد کو ان کے لیے صدقہ جاریہ بنا, نیکی پر استقامت نصیب فرما. ان کے بھائیوں کو, پورے خاندان کو اے اللہ ان کی خوشیاں صحیح معنوں میں دیکھنے کی توفیق نصیب فرما, گھر کو نیک اعمال سے آباد کرنے کی توفیق نصیب فرما. اے اللہ, ہم سب کو خوشی اور غم ہر حال میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی غلامی نصیب فرما. جو حضرات بھی اپنی اولادوں کے رشتوں کے سلسلے میں پریشان ہیں, اے اللہ جوڑ کے مناسب بہترین رشتے مقدر فرما, گھروں کو نیک اعمال سے آباد کرنے کی توفیق نصیب فرما. ہم سب کی اولادوں کو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا, صدقہ جاریہ بنا. اے اللہ, دنیا اور آخرت کی خیریں برکتیں نصیب فرما, دنیا اور آخرت کے نقصانوں سے محفوظ فرما, دین پہ جینا, دین پہ مرنا نصیب فرما, کلمے پر اور ایمان پر موت دے کر اپنے محبوبوں کے ساتھ حشر نصیب فرما. صلی اللہ تعالیٰ علیہ رسول خیر خلقی محمد علی علی بیتی و صحابہ اجمعین. بہت مبارک ہو جی, اللہ مبارک کرے, خیر و برکت.